मैं हेमंत कोरलवाला 63 इयर्स ओल्ड। करीब करीब 10 साल पहले ओबेसिटी का ऑपरेशन करवाया था। काफ़ी तकलीफ़ें दूर हो गई। शुगर, खर्राटे आना और रिलैक्स महसूस कर रहा हूँ। 8 साल पहले जो पोजीशन थी और आज जो फील कर रहा हूँ, काफ़ी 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 बेहतर है और इसमें साइड इफ़ेक्ट्स मेरे हिसाब से कुछ भी नहीं है। ऑपरेशन के बाद करीब 1 हफ्ते के अंदर रेगुलर रूटीन जो मेरा था वो फिर से मैंने स्टार्ट कर दिया था। क्लब में जाना, ऑफिस जाना, खाना ऑपरेशन से पहले जो था उससे करीब करीब 40% आज मेरा डाइट बचा है, लेकिन कोई तकलीफ उससे महसूस नहीं कर रहा हूँ। बाकी तो सब नॉर्मल। अगर इसे किसी तरह की तकलीफ फेस कर रहे हो, ओबेसिटी, ओवरवेट या खर्राटे जो मुझे तकलीफ थी, मिलिए डॉक्टर अविनाश नाग से। मेरे ख्याल से प्रॉब्लम कोई नहीं रहेगा। दैट्स ऑल।